ये है आईबेल डेमोलिशन हैमर DH1078 मशीन, जो कठिन और जटिल तोड़फोड़ के लिए है आसान। यह हथौड़ा हल्का है और इसे आसानी से इस्तेमाल किया जा सकता है। इसका कुल वजन 6 किलोग्राम है। शक्तिशाली मोटर कठिन तोड़फोड़ कार्यों को संभालने में सक्षम है, जो 1150 वॉट मोटर के साथ आती है, जिसमें आपको एक टिकाऊ कॉपर आर्मेचर मिलता है जो लंबे समय तक चलता है, जिसका RPM 4100 प्रति मिनट है, जो उच्च प्रभाव दर, तेज और कुशल कार्य को सुनिश्चित करती है। आपकी सभी आवश्यकताओं के लिए 17 मिमी की उत्तम चक क्षमता के साथ उपलब्ध है। 10 जूल की ऊर्जा कंक्रीट और ईंट जैसी चीजों को तोड़ने के लिए काफी है। तो देर किस बात की, कमेंट करके आज ही जानकारी लीजिए।